करें। हाँ, मैं अपने इंट्रो एक अपनी शायरी से देना चाहूँगा। पहले भी ये परफॉर्म मैं कर चुका हूँ शायरी, बट इंट्रो के लिए मैं इसे दोबारा रिवाइज करना चाहूँगा। नहीं जानता यहाँ बैठे किसी व्यक्ति को मैं, नहीं जानता यहाँ बैठे किसी व्यक्ति को मैं, नहीं जानता यहाँ खड़े किसी व्यक्ति को मैं, जानता तो सिर्फ इतना हूँ मैं कि नाम मेरा आरजे जैसे सुनने बैठे हो आप सब यहाँ। अब दो शायरी उस पर्सन के लिए करना चाहूँगा जिस पर्सन की वजह से शायरी स्टार्ट की थी मैंने। नाम मत पूछा करो उनका जो दिल में बसा करती हैं, नाम मत पूछा करो उनका जो दिल में बसा करती हैं। हाँ, शर्मीली सी है वो थोड़ी, इसलिए ही मुझे भी बताने से मना क्या करती हैं। बात की जाए उनकी हंसी की तो यारो, अपनी हंसी से ही तो वो इस दिल पर राज किया करती हैं। हाथों पर लिखकर नाम उनका किस्मत अपनी बोला करता हूँ, हाथों पर नाम लिखकर उनका किस्मत अपनी बोला करता हूँ, दिल में बसा कर उन्हें जान अपनी बोला करता हूँ। हाँ, थोड़ा सा कमज़ोर ज़रूर हूँ मैं, हाँ थोड़ा सा कमज़ोर ज़रूर हूँ मैं, मगर साथ उनका पाकर सब प्रॉब्लम से लड़ जाऊँ, ऐसा फील मैं क्या करता हूँ। थैंक यू। हाँ, दो एक शायरी है हिमानी जी के लिए। खूबसूरत सा चेहरा इनका नादानी चेहरे पे छाई हुई है, खूबसूरत सा चेहरा इनका नादानी चेहरे पे छाई हुई है, मौका सबको देती हैं बोलने का यहाँ, फिर भी सबको चुप कराए हुए हैं। मैं क्या कहूँ इनके बारे में और आपको, मैं क्या कहूँ इनके बारे में और आपको, ये तो पहले से ही आप सबके दिल में अपनी खास जगह बनाए हुए हैं। खूबसूरत सा चेहरा इनका नादानी चेहरे पे छाई हुई है, मौका सबको देती हैं बोलने का, फिर भी सबको चुप कराए हुए हैं। मैं क्या कहूँ इनके बारे में और आपको, ये तो पहले से ही आपके दिलों में अपनी खास जगह बनाए हुए हैं। थैंक यू। एक शायरी ईशा जी के लिए भी है। एक्चुअली इनके स्टेटस को देख के मैंने बोला था, शायद इनकी सिस्टर थी इन्होंने, जब मैंने इनसे पूछा था, ये लड़कियाँ भी अजीब होती हैं, ये लड़कियाँ भी अजीब होती हैं, दिल को हमारे अपनी खूबसूरती से ही चुरा लेती हैं, ये लड़कियाँ भी अजीब होती हैं, दिल को हमारे अपनी खूबसूरती से ही चुरा लेती हैं, दिल की गहराई में अपने जाने ही नहीं देती, अपने होठों की लाली से ही दिल को मोह लेती हैं। सच में ये लड़कियाँ भी अजीब होती हैं, दिल को हमारे अपनी खूबसूरती से ही चुरा लेती हैं। एक्चुअली मैं इस बार सोच रहा था कि किस चीज़ के बारे में लिखूं, तो मैंने अपने दोस्तों से पूछा था, हिंट मांगे थे उनसे, और कई दोस्तों ने मुझे हिंट भी दिए थे, तो उन्हीं के बारे में है। सबसे पहले हिमांशु भाई के लिए सोचा, उनके लिए भी मैं हिंट नहीं बताऊँगा, ये आपको शायरी से खुद पता चल जाएगा। सोचा उनके लिए भी करो यारो जो रक्षा हमारी करते हैं, सोचा उनके लिए भी करो यारो जो रक्षा हमारी करते हैं, अपना जीवन त्याग सारा जीवन हमारे नाम क्या करते हैं, हमें बचाने के खातिर गोली अपनी छाती पर खाते हैं, हमें बचाने के खातिर गोली अपनी छाती पर खाते हैं, हाँ सैनिक ही हैं वो मेरी भारत माँ के जो तिरंगा भी शान से फहराते हैं। हाँ, ये शायरी एक्चुअली प्रेम भाई के लिए है, कॉलेज फ्रेंड रह चुके हैं मेरे। जिंदगी भी अजब खेल दिखाती है यारो, जिंदगी भी अजब खेल दिखाती है यारो, कहने को हमारी होती है फिर भी अपना मोहताज बना देती है यारो, जिंदगी भी अजब खेल दिखाती है यारो, कहने को हमारी होती है फिर भी अपना मोहताज बना देती है, खुद पर भरोसा और लगातार प्रयत्न करें, खुद पर भरोसा और लगातार प्रयत्न करें तो ये जिंदगी भी हमें अपनी सक्सेस के काबिल बना देती है। ये राहुल भाई के लिए है, फ्रेंड सर्कल है मेरा। बात करूं दोस्तों की अपनी तो जान है यार वो मेरी, बात करूं दोस्तों की तो जान है यार वो मेरी, भले ही खुशियों में कम मगर दुख में ज़्यादा साथ देते हैं, साथ रहते हैं वो मेरे, साथ भले ही कम रहते हैं अब क्योंकि अपनी लाइफ बनाने में बिजी हैं, साथ भले ही कम रहते हैं अब क्योंकि अपनी लाइफ बनाने में बिजी हैं, मगर याद करते ही याद नहीं पास ही आ जाते हैं क्योंकि साले बहुत कमीन है। हाँ, प्रीति है मेरी छोटी सिस्टर लगती है, उसके लिए उसने हिंट दिया था, इस चीज़ पे बना सकते हो। दोस्त का एक पहलू और आपके सामने रखता हूँ,
नाम से तो दोस्त होते हैं मेरे, कहने को जिगरी यार होते हैं मेरे, मगर एक खासियत ज़रूर है मेरे इन दोस्तों की, याद भी मुझे करते हैं तो काम पड़ने पर अपने। मुकर्रर भाई, ये तो मुकर्रर है। नाम से दोस्त होते हैं मेरे, कहने को जिगरी यार होते हैं मेरे, मगर एक खासियत ज़रूर है मेरे इन दोस्तों की, याद भी मुझे करते हैं तो काम पड़ने पर। ईशा ये भी मेरी सिस्टर है, वो इनका शायद ई से ई एस एच ए है और ये आई एस एच ए वाली है। यारो यारो साथ तुम रहते हो तो सब कुछ भूल जाता हूँ, यारो साथ तुम रहते हो तो सब कुछ भूल जाता हूँ, खुशियों के हर पल को याद कर अपने गम भूल जाता हूँ। सॉरी यारो एक पर्सन है मेरी लाइफ में आपसे भी ज़्यादा प्यारा, सॉरी यारो एक पर्सन है मेरी लाइफ में आपसे भी ज़्यादा प्यारा, भाई ही है वो मेरा जिसके साथ रहकर मैं आपको भी भूल जाता हूँ। ये प्रीति सिस्टर अगेन उसके लिए, उन्होंने कहा था इस चीज़ पे ज़रूर लिखना एक जरूर। थोड़ा सोचने लगा हूँ शायद इसलिए ही माँ से दूर रहने लगा हूँ, थोड़ा सोचने लगा हूँ शायद इसलिए ही माँ से दूर रहने लगा हूँ, हाँ बड़ा हो गया हूँ शायद इसलिए ही माँ के हर दर्द को समझने लगा हूँ। थोड़ा सोचने लगा हूँ शायद इसलिए ही माँ से दूर रहने लगा हूँ, हाँ बड़ा हो गया हूँ शायद इसलिए ही माँ के हर दर्द को समझने लगा हूँ, बस इच्छा इतनी सी ही रखी है मैंने उस रब से, बस इच्छा इतनी सी ही रखी है मैंने उस रब से, माँ की हर खुशी की वजह बस मैं ही बना रहा हूँ। एक्चुअली मैं स्कूल टीच करता हूँ तो वहाँ से दो मैम की थी कि हमारे लिए भी लिख सकते हो, तो ये शायरी उन मैम के लिए है, पहली मैम है सुरभि मैम के लिए। जब वो हंसती हैं तो दिल को छू जाती है हंसी उनकी, हाय जब वो दिखती हैं तो दिल को छू जाती है हंसी उनकी, जब वो हंसी हैं तो दिल को छू जाती है हंसी उनकी, हाय जब वो दिखती हैं तो दिल को घायल कर जाती है हंसी उनकी। मत पूछो उनके बारे में और यारो, मत पूछो उनके बारे में और यारो, दिल किसी और को दे चुकी हैं वो अपना, जब वो हंसती हैं तो दिल को छू जाती है हंसी उनकी, हाय जब वो दिखती हैं तो दिल को घायल कर जाती है हंसी उनकी। मत पूछो उनके बारे में और यारो, दिल किसी और को दे चुके हैं वो अपना, फिर भी दिल मेरा जीत लेती है हंसी उनकी। ये आरुषि मैम के लिए है जो यहाँ प्रेजेंट भी है, हाँ अभी आने वाली है आपके सामने कुछ टाइम में। अपनी आवाज़ में मिठास रखती हैं हर दिल को जीतने का हुनर रखती हैं, अपनी आवाज़ में मिठास रखती हैं हर दिल को जीतने का हुनर रखती हैं, मिलते ही अपना बना लिया था उन्होंने मुझे भी, मिलते ही अपना बना लिया था उन्होंने मुझे भी, इसलिए ही मेरा दिल भी अपने पास वो रखती है। थैंक यू।